ये भी क्या चलती है यार। पहले ये तो सुन लो कि दो चीज़ें लाजमी देखनी है। पहले जो सेंटर वाले शॉट्स हैं सिनेमैटिक, और दूसरी 7 अप यहाँ से वगैरह था, लाजमी देखना है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई ब्रांड न्यू व्लॉग। और इस व्लॉग के अंदर बहुत सारी खुसूसियात हैं। उसकी में ये है कि आज का जो सबसे बड़ी चीज़ मौसम भाई बहुत बाकमाल है। और उसके बाद आज हमारी कैलकुलेशंस होने वाली हैं, कुछ मीटिंग है हमारी, हमजा आ रहा है। तो व्लॉग स्टार्ट करते हैं अपना बिस्मिल्लाह करके। हमजा आ चुका है बाहर और मैं उसकी तरफ जा रहा हूँ भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक है, खैरियत से हैं? मैं क्या, आप सुनाएं कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र करो। ठीक है। चलें। मेरी यूट्यूब फैमिली को सलाम करें यार। ओह अस्सलाम वालेकुम, शुक्र हमजा रियाज। हम यहाँ पे आए हैं साकिब अली खान के घर के बाहर इनकी डोली उठाने के लिए। ओह वेरी नाइस। देखें उनकी डोली आ चुकी है बाहर। अभी वस्ती है, नहीं वस्ती है, इनकी होगी। हम क्या कह सकते हैं, मौसम बहुत प्यारा है। इनको सुबह डाल के कहा, इनको कैसे मौसम करो, मौसम में साथ में कावा, गरम कावा और चाय। देखें अब पैसे लेकर आनी है। हम लोग जा रहे हैं कामरान को पिक करने के लिए उसके घर से। तो अभी थोड़ा बहुत होगा ऐसे ही कि कभी मैं कैमरे में देखूंगा और कभी स्क्रीन पे देखूंगा, फिर कभी कैमरे पे, फिर कभी स्क्रीन पे। तो थोड़ा एडजस्ट कर लेना। कामरान को मैसेज कर चुका हूँ मैं कि आ जाओ बाहर। अब लेट्स सी कि वो कितना टाइम लगाता है। कामरान क्या कर दिए पकौड़े, वो पकौड़े लेके फिर हम डायरेक्ट कोयटा पे जा रहे हैं। और फिर वहाँ बैठ के अपने प्रॉपर जो डिस्कशन हम लोगों ने करनी है वो डिस्कस करके और फिर हम लोग वापस आएंगे। सो हम लोग रशीद स्वीट पहुंच चुके हैं। असल में एक तरतीब होती है ना हर काम की। सुबह कल लोग नाश्ते में ज़्यादा होते हैं, तो ये चीज़ भी साथ अभी हमने समोसे लगा दिए। अब साथ नंबर होता है ना साढ़ा तो फोन कर असल में आज जो मौसम है ना, आज मौसम जो है वो गल ठीक है। ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਕੌੜੇ ਕੱਢ ਕੇ ਦੇਣੇ ਆ 2 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ। इतनी दुनिया नसो नश लगी कि थोड़ा जिहा बंदा स्कूल में कर देना चलो दुनिया के बारे। चलो ठीक है। हम लोगों ने इस वक्त तक कोई जगह नहीं छोड़ी जहाँ हम लोगों ने पकौड़े खाने थे, लेकिन पकौड़े नहीं मिले भाई। अभी बज रहे हैं 10 बज रहे हैं, हम 10:30 हो चुके हैं, लेकिन अभी तक इन लोगों ने पकौड़े नहीं बनाए। और ये कितनी बड़ी ज़्यादती की इन लोगों ने हमसे। तो अब ये कह रहे हैं भाई आप थोड़ा सा सुकून का सांस लें, बैठें 2 मिनट हमारे पास, हम आपको बना के देते हैं। तो इनकी मेहरबानी यार। ओ लेके गया है। I love my questions here right now. How are you, Kamran? Are you okay? लेट क्यों हो गया? लेट क्यों हो गया? बस सुहाना मौसम देख रहे थे। ये देखो ना, सुहाने मौसम में क्या मंगवाया आपके लिए। So let's enjoy it. So much यार। ये रशीद स्वीट वाले जो अंकल हैं, ये बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं हमारे साथ। मैंने उनको एक बार बोला अंकल चाय नहीं पिलाएंगे, तो इन्होंने स्पेशल ऑर्डर पे हमारे लिए चाय मंगवा ली। तो गाइस अभी एकदम हमारे कस्टमर आ गए। हमारी जो डिस्कशन थी वो सेंटर में रह गई। अब हम कस्टमर से मिलने जा रहे हैं, तो उससे मिलते हैं, आगे से डील होती है कि नहीं। हम लोग सदर पहुंच चुके हैं इस वक्त, और कस्टमर जो है उससे भी कांटेक्ट करते हैं। वो कहाँ खड़ा हुआ है, बारिश भाई फुल लगी हुई है। और देखो फिर भी हम लोग साथ साथ वीडियोस बना रहे हैं। अपनी व्लॉग को नहीं छोड़ना भाई, हर हाल में अपने डेली व्लॉग्स को बनाना है। ये तो वो सीन है, डू इट फॉर व्लॉग गाइस। ब्रो सपोर्ट करो यार, अब तो सपोर्ट बनती है। कस्टमर आ चुके हैं और हम लोग सब उनसे डील कर रहे हैं। और हम लोग वसील कर रहे हैं, डील जैसी होती है।
तो हुई डील हो चुकी है और अब हम जा रहे हैं मोमदी नहरी पे और वहाँ जाके हम अपना नेक्स्ट कुछ लंच करते हैं। वहाँ पे अजान स्टार्ट हो गई, बाकी अजान के बाद यार मोमदी नहरी में हम आ चुके हैं और अभी हमने ऑर्डर कर चुके हैं। हमारे पास यहाँ पे हमारा ऑर्डर आ गया। सिंगल बीफ फ्राई, सिंगल मटन फ्राई, सिंगल चिकन फ्राई। कैसे हो यार, अभी तक स्टिल वीडियो देख रहे हो? मेरी इधर मत वजह यार, मैं इधर व्लॉग एडिट कर रहा हूँ कब से। तो गाइस एडिट करने के बाद ट्रैक्टर अपलोड कर रहा हूँ, देखना मत भूलना यार। लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलो। और मिलते हैं फिर करके व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़। चलिए हो गया।